हेलो फूडीज, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग। सो फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं 60 गोलगप्पा चैलेंज। ये हमारा खट्टा पानी, ये हमारी मीठी चटनी यहाँ पे और आलू की फीलिंग। और फ्रेंड्स, गोलगप्पे हमने सूजी के लिए हैं। सो पहले हम अपने अपने गोलगप्पे फिल कर लेंगे, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना अच्छे अच्छे फूड चैलेंजेस देखने के लिए। तो दोस्तों, हमने अपने 30 गोलगप्पे फिल कर लिए हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का चैलेंज। हाँ, मेरे मुंह में पानी आ रहा है। 3, 2, 1 स्टार्ट।
पानी बहुत दिक्कत था, इसलिए मैंने चटनी सोचा था लास्ट में पीऊँगी, पहले तीखा पानी पी लूँगी। यस, फाइनली आज मैं जीत गई। बहुत पानी बहुत तीखा होता दोस्तों, तो सर मुझे खाने में दिक्कत होती। पानी बहुत तीखा था, पानी बहुत तीखा था। चलो गोलगप्पे आपने मजे से खाए, वैसे इन्हें गोलगप्पे इतने पसंद नहीं है। चलो कॉन्ग्रेचुलेशंस, थैंक यू सो मच। तो दोस्तों ये था आज का हमारा 60 गोलगप्पा चैलेंज, जिसकी विनर बनी है बाबू। यस, बाबू ने अपने 30 गोलगप्पे फिनिश करने में लिए 6 मिनट 1 सेकेंड, और मैंने अपने 30 गोलगप्पे फिनिश करने में लिए 6 मिनट 25 सेकेंड। कॉन्ग्रेचुलेशन बाबू, थैंक यू सो मच। तो आज जीत के कैसा लग रहा है आपको? गाइस, आई कांट एक्सप्लेन माई फीलिंग हाउ मच आई एम हैप्पी, कि क्योंकि मुझे आज की पनिशमेंट नहीं मिलेगी, पापा पनिशमेंट नहीं मिलेगी। ऐसे बोला भी जा रहा है, मैं बहुत हैप्पी हूँ, बहुत खुश हूँ। यस, तो आप हर बार जीत, मैं चाहता हूँ हर बार जीतो, और मैं आपके लिए हर बार एक गिफ्ट रखता हूँ, तो इसलिए बाबू आज जीती है तो बाबू को एक गिफ्ट मिलेगा। लीजिए आपका फेवरेट बिस्कुट। थैंक यू सो मच। कैसा लग रहा है? डबल हैप्पीनेस। गाइस, एक तो मैं आज गेम भी जीती हूँ और ऊपर से मुझे गिफ्ट मिला था। आई एम वेरी हैप्पी, आज का दिन तो हैप्पी है। सो गाइस, जैसे कि आज गेम का रूल है, गिफ्ट तो मुझे मिल गया है, बट आपको पनिशमेंट तो लेनी पड़ेगी, उसके लिए कोई रियायत नहीं है। सो फ्रेंड, जैसे कि गेम का रूल है, जो हारेगा उसको पनिशमेंट मिलेगी। तो आज मुझे मौका मिला है पनिशमेंट देने का, तो मैं वो मौका छोड़ नहीं सकती। नहीं, बिल्कुल बिल्कुल। सो आज की पनिशमेंट कुछ इंटरेस्टिंग होने वाली है। बेटा मिनट, क्या तैयारी करेगी तुम आज? मुझे पता था आज का चैलेंज मैंने जीतना है, वैसे गोलगप्पे आपके फेवरेट हुए तो। यस, गोलगप्पे मेरे फेवरेट है और इनको गोलगप्पे पसंद नहीं है, बट उसके बाद भी इन्होंने बिल्कुल मेरे आसपास ही। नहीं पसंद है, पर थोड़े कम पसंद है। ज़्यादा मतलब जैसे कि बॉयज़ को कम पसंद होते हैं अकॉर्डिंग टू गर्ल्स। सो आपको थोड़ी सी देती हूँ। नहीं गाइस, जैसा कि आप सब जानते हो, ग्रीन टी स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है, हेल्थ के लिए अच्छी होती है। सो मैं अपने हस्बैंड की स्किन और हेल्थ का बहुत ध्यान रखती हूँ, इसलिए बिकॉज आई लव हिम। सो गाइज, ये ग्रीन टी है, इनको हाफ स्पून है, ठीक है। आपको ये ग्रीन टी ओके च्यू करनी है और फिनिश करनी है, ठीक है। ओके, आर यू रेडी? बड़ी जल्दी रेडी हो गया। कोई बात नहीं, पहली बार मिल रही है ना। नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। तो जो लूज करेगा उसे पनिशमेंट मिलेगी। आपने भी लिया है तो मैं भी लूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कितनी देर में खानी है मुझे? कोई टाइम लिमिट नहीं है, आप आराम से खाइए। मुझे फंकी मामा देता दिखा रहे, बट गाइस ये इतनी सी भी तूफान है। अच्छे से च्यू करना है इसमें। आज तो मेरे को मज़ा आ गया, आज मुझे गिफ्ट भी मिला है और आज मैं जीती भी हूँ। तो मैं जानती हूँ मैंने कैसे खाए हैं गोलगप्पे। लास्ट में तो मुझे लगा था कि बस अब टाई होने वाला है हमारा, तो मैंने फटाफट गाइस मैंने 2-3 इकट्ठे एक साथ मुँह पे डाल दिए। कड़वी हो गई ना ये गाइस, ग्रीन टी तो कड़वी होती है थोड़ी सी, बहुत कड़वी है। पहली बार मौका मिला है मुझे पनिशमेंट देने का, तो थोड़ी सी इंटरेस्टिंग तो होनी चाहिए ना। पहले मैंने सोचा कि ना आपको टी बना दूँ, फिर मैंने कहा यार नहीं, इसमें मज़ा नहीं आएगा। कोई नहीं, आपको मैं पनिशमेंट के बाद बिस्किट खिलाऊंगा। कैसा लग रहा है? कड़वी है, बहुत कड़वी है, उसको एक्सप्लेन नहीं कर सकता। पानी भी नहीं रखा मैंने तो। कोई नहीं, आपको बाद में पानी पिलाएंगे। थोड़ी सी है, थोड़ी सी है। सो गाइस, आज ना गोलगप्पे बहुत टेस्टी थे और खाने में मज़ा आ गया, एकदम क्रिस्पी हो रहे थे, और ना पानी बहुत टेस्टी था, खट्टा और तीखा, और चटनी तो थी साथ में, मतलब मज़ा आ गया आज तो गोलगप्पे खा के।
हम 2-3 दिन से सोच रहे थे गोलगप्पा चैलेंज, पर बारिश हो रही थी तो थोड़ा ठंड की वजह से हम ना अवॉइड कर रहे थे। बट फाइनली आज हमने गोलगप्पा चैलेंज किया और हमें बहुत मज़ा आया। हो गया आपकी फिनिश? हाँ। सो गाइज, इन्होंने अपनी पनिशमेंट फिनिश कर लिया। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का चैलेंज। आई होप आपको पसंद आया होगा और आपने एंजॉय किया होगा। हम लोगों ने तो बहुत एंजॉय किया है और आपने अपनी पनिशमेंट भी एंजॉय की होगी। सो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर देना जिससे कि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सो गाइज, मिलते हैं किसी नेक्स्ट चैलेंज के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, लॉट्स ऑफ लव, बाय बाय।